पाकिस्तान पर ख़ुसूसन पंजाब और केपीके के इलाके इस वक्त शदीद सैलाब की तबाहकारियों का शिकार हैं। और यकीनन ये सैलाबी सूरत हाल इसकी ज़िम्मेदारी उन नाअहल जरनैलों और सियासतदानों पर आयद होती है जिन्होंने 78 साल इस मुल्क पर हुकूमत की, लेकिन डैम्स बनाने के अंदर शदीद कोताही की और बुनियादी इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ना बनाकर उन्होंने अपनी मुकम्मल तौर पर नाअहली का सबूत दिया। जमात इस्लामी अपनी अवामुन नास से ये अपील करती है कि वो अब मुसीबत की इस घड़ी के अंदर जोक दर जोक सामने आएँ और हस्बे तौफीक अल खिदमत फाउंडेशन और इस तरह के दीगर इमदादी इदारों के दस्तोबाजू बने, ताकि हम सब मिलकर मुसीबत की इस घड़ी के अंदर अपने भाइयों के दुखों का मदावा कर सकें।